ये सब कौन है? इनको पहले कभी नहीं देखा। ये मेरा भाई है, छोटा खान। अच्छा, बड़ी खुशी हुई आपसे मिलकर। अभी जेल से छूट कर आया है। नासिक बैंक रॉबरी केस में पकड़ा गया था। पकड़ा गया? पकड़ना छूटना तो लगा ही रहता है श्यामलाल। मुझे इसका गम नहीं, गम तो सिर्फ इस बात का है कि छोटा खान हमारे खानदान में पहला पठान है जो चर्सी हो गया। जिंदगी मौत अल्लाह के हाथ है, अल्लाह के हाथ है, कोई नहीं मार सकता।